कहते हैं पुराने खंडरात में अक्सर यहाँ के मकीनों की रूहें भटकती हैं। लाहौर कॉलेज के पुराने हॉस्टल के एक झरोके वाले कमरे में भी अक्सर किसी लड़की की आहटों और दर्दनाक सिसकियों की आवाज़ें गूंजती हैं, जिन्हें शकुंतला का नाम दिया जाता है। वो कौन थी? वो किस कर्ब में मुब्तला है? ज़िंदगी और मौत के दरमियान अब तक क्यों मौलिक है? जो कोई खुदकुशी करता है या कुछ था, उसकी जो रूह जो है ना वो भटकती रहती, चैन नहीं पाती है और वो रहती है और लोगों को तंग करती है। अगर वो मर चुकी है तो अब दिखाई क्यों देती है? और अगर जिंदगी है तो गायब क्यों होती है? झरोके में वाले कमरे में एक कोई लड़की थी और उसने खुदकुशी कर ली थी, और उसके बाद से जब उसका नाम शकुंतला था और उसने खुदकुशी कर ली थी, और उसके बाद से ये जो है ना सिलसिला शुरू हुआ। यहाँ के दरो दीवार से लिपटी खामोशी 40 की दहाई की कहानी सुनाती है, जब वो यहाँ आई मगर आज तक यहाँ से जा न सकी। वो हिंदू थे, हिंदनी लड़की थी। पतन चना दा यार, लंग आजा पतन चना दा। मौसीकी किताबें जावा तेरे नादा यार, लंग आजा पतन चना दा, लंग आजा। सहेलियाँ, बस यही थी उसकी बेफिक्र जिंदगी। मगर अचानक उसकी ज़िंदगी में एक बड़ी तब्दीली आई। She was interested in some Muslim boy and हम मज़हब न था मगर वो शख्स उसकी ज़िंदगी का महवर था। वो दिलो जान से उसे चाहती थी। उसके शब रोज़ उसके इंतज़ार में गुजरते थे। कहता है दिल और मचलता है दिल, मोरे साजन ले चल मुझे तारों के पास। ये मुलाकातें बढ़ने लगी थी। मोहब्बत जब किसी दिल पर उतारी जाती है तो इंतखाब का हक नहीं देती। उसने उसके साथ ज़िंदगी भर साथ निभाने का वादा किया। मोहब्बत ने उसकी ज़िंदगी के मायने ही बदल दिए थे। उसकी दिलचस्पियाँ बदल गई थीं। गोरी करत सिंगार, गोरी करत सिंगार, बाल बाल मोती सजना सवरना उसे अच्छा लगने लगा। बाल मोती चमकाए, रोम रोम महकार, गोरी करत सिंगार, गोरी करत सिंगार। कान में जगमग बाली पता, गले में जुगनू हार, कान में जगमग बाली
बाली पता, गले में जुगनू हार। ऑब्वियसली ये पॉसिबल नहीं था कि उनकी हो सकती मैरिज वगैरह, या क्योंकि उनका फ्यूचर होता उनके अफेयर का, तो उसने सुसाइड कर ली। तुमसे जुदा होके मर जाएंगे रो रो के, हम तुमसे जुदा। मगर वो तमाम वादे एक खूबसूरत फरेब साबित हुए। माशरती हुदूद का पाबंद वो आम सा इंसान उसे और उसकी मोहब्बत को ठुकरा कर चला गया, और वो इतनी बेबस थी कि उसे रोक भी ना पाई। मेरा पैरहन था फटा हुआ, कहीं गर्द गर्द अटा हुआ, मैं अधूरेपन के सराब में तुझे ढूंढता फिरा दर बदर। कभी चल पड़ा, कभी रुक गया किसी कश्मकश के गुबार में। मुझे क्या मिला तेरे प्यार में, मैं गिराह में बांध के हादिसात, कहीं गुम हुआ तेरी खोज में। उसने मौत को गले लगा लिया, मगर उस मोहब्बत के हिसार से वो आज तक निकल ना पाई। वो आज भी यहीं कहीं मौजूद है। ये वीरान इमारत उसकी उजड़ी हुई ज़िंदगी और अधूरी मौत की कहानी सुनाती है। तब ऊपर छत पे सोया करती थी, तो कहती हैं जी रात को आती है। मैंने कहा अच्छा ठीक है रात को आती है, चलो मैं देखती हूँ खुद। तो मैंने भी ना एक चारपाई बिछवाई और मैं चादर वादर लेके ना तो लड़कियों के दरमियान में मैं भी सो गई। रात को हुआ कि जी ऐसे दिए लाइट वाइट ऑफ थी, तो मुझे रोशनी भी नज़र आई और ऐसे जैसे चुन चुन की आवाज़ भी आई, और एक बीबी जो थी वो मतलब जो भी था एक सफ़ेद सी चादर लिपटी हुई। सघन सावन लाई कदम बहार, मथुरा से डोली लाए चारों कहार नहीं आए। एक दफ़ा का वाक़या है कि मैं यहाँ अपने बच्चे की शादी कर रही थी, तो मेहंदी लगाई हुई थी। अक्सर मेहंदियों पे या नींबू वगैरह ये चीज़ों पे आती हैं कोई ना कोई चीज़ें। रात के 11 बजे मैंने हाथों में मेहंदी लगाई हुई थी बच्चों के साथ। मैं ऊपर ये हॉल्ट हॉस्टल है उसके ऊपर गई हूँ, बस पंखा लेकर आ रही थी, ये जो पंखा है ना दूसरा, ये लेकर आ रही थी, तो मुझे इस तरह लगा है कि किसी ने मुझे धक्का दिया है। तो मेरे ऊपर पंखा, नीचे मैं, ऊपर मेरे दोनों बच्चे, वो गिरे। हम 3 बस। ये बारिश गुनगुनाती थी इसी छत की मुंडेरों पर, ये घर की खिड़कियों के कांच पर उंगली से लिख जाती थी संदेशे। बिलखती रहती है बैठी हुई अब बंद रोशनदानों के पीछे। अपने नयन से नीर बहाए। रोशन दुनिया के रोशन ख्याल लोग रात की तारीकियों में रूनमा होने वाले अनहोने वाक़यात पर यकीन नहीं रखते। लेकिन अगर शकुंतला नहीं है तो फिर वो कौन है जो अक्सर यहाँ की राहदारियों में मंडलाती नज़र आती है? और शकुंतला नहीं है बिल्कुल भी।
खुद आप ही बनावे। दोपहरें ऐसी लगती हैं बिना मोहरों के खाली खाने रखे हैं, न कोई खेलने वाला है बाजी और न कोई चाल चलता है। लाख बार उसमें ही नहाए, पूरा न हुई स्नान, फिर पूरा न हुई स्नान। सूखे केस रूखे भेस मनुआ बेजान। न दिन होता है अब न रात होती है, सभी कुछ रुक गया है। वो क्या मौसम का झोंका था जो इस दीवार पर लटकी हुई तस्वीर तिरछी कर गया है। पिया तोरा कैसा अभिमान, तोरा